الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين عن علي رضي الله تعالى قال لا يبقى من الإسلام إلا اسمه ولا يبقى من القرآن إلا لسمه أو كما قال قیامت کی علامتوں میں سے بہت بڑی علامتیں حضرت مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ظہور ہے, اس کے بعد دجال کا خروج ہے, اور اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا نزول ہے, اور اس کے بعد بڑی بڑی علامتیں جو دنیا کی تباہی اور ختم ہونے کی ہیں وہ بعد میں ظاہر ہوگی حضرت عیسیٰ کے بعد. حضرت مہدی رضی اللہ تعالیٰ کے ظہور کی علامتیں جو روایتیں بیان کی گئی ہیں اس میں سے کچھ علامتیں تو میں پہلے بھی بیان کر چکا ہوں, اس میں سے ایک بات یہ بھی ہے کہ دنیا میں سے اسلامی عدالتی نظام ختم ہو جائے گا. اور فقط اسلام کا نام باقی رہ جائے گا. آج پوری دنیا کے اوپر نظر کرو, پوری دنیا کی غیروں کی حکومت کو تو چھوڑیے, اسلامی جو حکومتیں ہیں وہاں پر دیکھو تو کہنے کو کہہ گیا اسلامی حکومت, لیکن وہاں پر اسلامی نظام کا نام و نشان تک نہیں ہے. نہ سزاؤں کا وجود ہے, نہ عدالتوں کے اندر اسلامی قوانین کا چلن ہے, اور نہ اسلامی قوانین کے مطابق فیصلے ہوتے ہیں, بلکہ سارا عدالت نظام یہود و نصارہ کے بنا ہوئے قانون پر ہوتا ہے. ہوتے ہیں مسلم جج, ہے اسلامی حکومت, لیکن وہاں پر قانون کی حکومت جو ہے وہ غیروں کے قانون کی حکومت ہے. تو اسی کو کہا گیا کہ لا يبقى من الاسلام الا اسمه, اسلام کا فقط نام باقی رہ جائے گا. ایسے ہی ہمارے نجی معاملات کے اندر دیکھیں, آپس کے اندر لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں تو ہوتا ہے ایک کمیونٹی اور ایک سوسائٹی ایک ساتھ میں رہتے ہوں تو آپس میں ناچاپی ہوتی ہیں, جھگڑے بھی ہوتے ہیں, لیکن اس کا حل کیا ہونا چاہیے؟ اس کا حل یہ ہونا چاہیے کہ اول تو جھگڑنے والے آپس میں بیٹھ کر اس کو نمٹا دیں, یا پھر جو ہے اس کو نمٹانے کے لیے قوم کے اندر, برادری کے اندر جو ذمہ دار لوگ ہوں, علماء ہوں, صلحاء ہوں, دیندار ہوں, ان کو چار پانچ آدمیوں کو اپنے درمیان میں حکم اور لواط بنا کر اپنے معاملے کی صفائی کر لینی چاہیے. لیکن آج اسلامی قانون کو ماننے کے لیے کوئی بھی تیار نہیں. یہ ہے کہ اسلام فقط اسلام کا نام فقط باقی رہ جائے گا. ہمارے میاں بیوی کے تعلقات کے بارے میں دیکھو کہ جب آج میں تعلقات بگڑتے ہیں یا طلاق ہوتی ہیں تو کوئی بھی جو ہے قرآن اور حدیث کی طرف رجوع نہیں کرتا ہے, بلکہ غیروں کی عدالتوں کے دروازے کھٹکھٹاتے ہیں اور وہاں پر غیر اسلامی فیصلہ لے کر حرام کا پیسہ کھاتے ہیں. حالانکہ قرآن پاک کیا کہہ رہا ہے, فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت. یعنی آپ کے رب کی قسم وہ لوگ کبھی بھی مومن نہیں ہو سکتے کہ جو اپنے آپس کی اختلاف کو اندر آپ کے حکم کو یعنی نبی اکریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو نہ مانے. آپ کی زندگی میں, آپ کے پاس, آپ کی زندگی کے بعد قرآن و حدیث ہیں, صحابہ کے فیصلے, وہ خود نبی اکریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے, اور پھر اتنا ہی نہیں بلکہ اس فیصلے کو ماننے کے بعد اپنے دل میں ذرہ برابر تنگی اور خلش بھی محسوس نہ کریں.
तो मोमिन हो सकता है वरना मोमिन नहीं हो सकता। इसलिए इस हदीस पाक में इमाम महदी के जहूर से पहले भी ये बात है और इस बात 100% दुनिया के अंदर पाई जाती है कि दुनिया में से इस्लामी अदालत निज़ाम खत्म हो जाएगा, सिर्फ इस्लाम का नाम बाकी रह जाएगा। इसी को दूसरे हदीस में कहा गया जाए लतन तकदन और इस्लाम और वतन और हुआ, इस्लाम की कड़ियाँ टूट दी जाएगी एक के बाद एक, एक के बाद यहाँ तक कि एक कड़ी टूटेगी तशब्बुत नास और वतन, लोग उसके बाकी कड़ी को पकड़ लेंगे और सबसे पहले जो है आपस का इंसाफ और इंसाफी निज़ाम ख़त्म हो जाएगा। चुना चाहे पूरी दुनिया के ऊपर देखो अदालतें भी बिक चुकी हैं, फैसले भी बिक चुके हैं, रिवायतों में भी बयान किया गया है कि फैसले और इंसाफ बिकेगा, जैसे कि गुज़िश्ता जुमा में आपने सुना था कि इंसाफ बिकेगा, सौदेबाजी होती है और पैसों की बुनियाद के ऊपर फैसले लिए जाते हैं। गैरों को तो छोड़िए, मुसलमानों का ये हाल है, बल्कि बहुत से ऐसे लोग कि जो दीनदार समझे जाते हैं जिनके पास इल्म है वो भी लोग ऐसी सौदाबाजी करें, बल्कि यहाँ तक है कि अगर आपस में भी किसी को फैसले के लिए मुतय्यन किया जाए तो किसी एक तरफ झुक जाते हैं, दोनों तरफ की बातों को सुनने के बाद फैसला नहीं करते, किसी एक तरफ झुक जाते हैं। ये है अदालतों का बिकना, इंसाफ का बिकना और इस्लाम का नाम फकत बाकी रह जाना, काम बाकी नहीं। तो हज़रत इमाम महदी के आने तक तो दुनिया के अंदर बिल्कुल अफरा तफरी और बदअमनी होगी, कहीं चैन और सुकून नहीं होगा। आज पूरी दुनिया के ऊपर नज़र दौड़ाई जाए, किसी भी मुल्क के किसी भी शहर में आपको 100% तो क्या 25% भी अमन नहीं मिलेगा, और अदालतों के फैसले से लोग राज़ी नहीं होंगे। क्यों नहीं होंगे? इसलिए कि जैसे फैसले मिलने चाहिए ऐसे नहीं मिल रहे। इसलिए खुदा जरा अपनी हालत के ऊपर हम गौर करें कि हम जो इस्लाम के नाम लेवा हैं, हमारे इस्लाम के नाम लेवा हैं कि जिन्होंने जो इस्लाम के एक एक हुक्म के ऊपर अपनी जान कुर्बान कर दी थी और अपने आप को तलवारों के नीचे ले गए। शेखुल इस्लाम हज़रत मौलाना हुसैन मदनी रहमतुल्लाह अलैह जो क़दीमी ज़माने में गुजरे हैं, 56 के अंदर यहाँ भी तशरीफ़ लाए थे हजरत, कितनी जुरत के मालिक थे वो। एक मरतबा जो है उनको उस वक्त तक पार्टीशन नहीं हुआ था, तकसीम नहीं हुई थी मुल्क की, कराची की अदालत में आपको ले गए और वहाँ पर मजिस्ट्रेट के सामने पेशी हुई। उस वक्त भी अंग्रेज़ गवर्नर हजरत को कह रहा है कि हजरत हमारे खिलाफ जो फतवा दिया है आपने, आप उसको वापस ले लीजिए, अब भी हम आपको छोड़ने के लिए तैयार हैं। हजरत ने अपने शेरवानी के बटन खोल दिए और कहा कि सीने पर गोली मार दो, सूली पर चला दो, लेकिन जो हक के मुताबिक फैसला दिया वो भी कहा वापस नहीं आ जाएगा, और न कफन सर पर बांधता था। हजरत को पगड़ी बांधने की आदत थी हरे रंग की, लेकिन उस वक्त कफन को बांध कर गए। ये थे हमारे असलाफ। इसे जो है इमाम महदी के आने से पहले भी अल्लाह ताला ने ऐसे लोगों को भी नमूने के तौर पर हमारे सामने रखा। मौलाना अहमद अली लाहौर रहमतुल्लाह अलैह जो सिख घराने के थे, इस्लाम लाए, दारुल देव में पढ़ने के लिए गए और वहां पर आपने पूरा आलिमियत का कोर्स किया। हजरत शेख उल हिंद रहमतुल्लाह अलैह से बुखारी पढ़ी, फिर अंग्रेजों के खिलाफ आपने जो है फतवा दिया, उसकी बुनियाद के ऊपर आपको भी पकड़ा गया और बर्फ की सिर के ऊपर आपके बदन को नंगा करके लिटाया जाता था, घंटों तक हिलने नहीं देते थे, एक मतलब कई घंटे सुलाया और फिर कहा कि अहमद अली क्या हाल है। अंग्रेज ने पूछा कि अहमद अली क्या हाल है, कहा कि जो है बदन तो बर्फ हो चुका है लेकिन ईमान पहले से भी ज्यादा गर्म है मेरा। यह है इस्लाम के ऊपर मर मिटने वाला, और यह कोई दूर की बात नहीं, हमारे जमाने के आलमगीर। इसलिए दोस्तों जो है इस्लाम का नाम लेना और फकत गजलें पढ़ लेना यह काफी नहीं है,
बल्कि इमाम महदी के जो लश्कर में और उनकी जमात में शामिल होने के लिए जरूरी है, उलमा ने लिखा है कि जो है अव्वल से पहले से ही आदमी की तैयारी हो इस्लाम के खातिर जान कुर्बान करने की और अपने नफ्स की ख्वाहिश को इस्लाम के सामने सर में वो करने और कुर्बान करने के जज्बात होंगे, वही आदमी मेहदी की जमात में शामिल हो जाएगा। और ये मेहदी का लश्कर आखिरी लश्कर होगा, इसके अंदर जो शामिल होगा वही मोमिन होगा, वही जन्नती होगा, बाकी नहीं होंगे। लेकिन आज जो है मेहदी की आमद की तो आप आते तो सुनते हैं, लेकिन उससे पहले क्या करना है, क्या तैयारी करनी है, इसकी कोई हमें फिक्र नहीं, कोई इसके लिए हमारी तैयारी नहीं। हर एक अपने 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 जो अपने हालत में मस्त हैं और हर एक मगन है और हर एक समझते हैं मैं सही हूँ, बाकी सब खराब है। तो दोस्तों, फकत इस्लाम का नाम लेने से बात काफी नहीं होती। अगर इतना ही होता तो अबू जहल भी मुसलमान हो जाता, लेकिन जो है वहां पर अपने जज्बात की कुर्बानी, अपनी ख्वाहिशात की कुर्बानी और इसी तरीके से जो है इस्लाम के ऊपर मर मिटने के जज्बात, ये होना जरूरी है। तो इमाम महदी के आने से पहले, इमाम महदी के हालात में बात बयान कर रहा हूं, उससे पहले की बात बयान कर, उनके आने से पहले दुनिया के अंदर अफरा तफरी और इंतशार का आलम होगा, ये रिवायत में बयान किया गया और वो बात आज हमारे सामने। आदमी सफर करता है तो आज तो सफर में भी आदमी को बिना न मालूम क्या होगा, सफर भी इत्मीनान पर, चाहे सहूलतें बहुत हो चुकी, सालों का महीनों का सफर घंटों के अंदर तय हो जाता है, लेकिन जो है सफर के अंदर भी आदमी को इत्मीनान है, न मालूम किसी ने बम रख दिया हो फटेगा सब अलाप हो जाएगा, ऐसे खतरे तो बहुत रहते हैं। एयरपोर्ट पर भी जाए वहां भी आदमी को खतरे रहते हैं। तो ये क्यों हुआ? इसलिए कि निज़ाम इस्लाम जो है, जो इस्लाम का अदालती निज़ाम है, वो दुनिया के अंदर से ख़त्म कर दिया गया ताकि लोग अपनी मनमानी जिंदगी गुजारें और हर एक हमारा गुलाम बनकर रहे। आज जो है इस्लाम के नाम पर मुल्कों में आज़ादी तो नहीं जाती है, लेकिन ज़हनी गुलाम लोग बन जाते हैं, बात तो वही करते हैं जो गैर कर रहे हैं, निज़ाम वही चलाते हैं वो गैर कर रहे हैं। आज पूरी दुनिया के अंदर कहीं इस्लामी निज़ाम नज़र नहीं आएगा सिवाय तालिबान के। तो फरमाया लायबका मिनल इस्लाम इल्ला इस्मुहु, एक वक्त वो भी आएगा कि दुनिया के अंदर सिर्फ इस्लाम का नाम रह जाएगा, काम नहीं होगा। आज जो है दोस्तों लंबी चौड़ी लच्छेदार तकरीरें भी होती हैं, बयानात भी होते हैं, लेकिन खुद बयान करने का हाल क्या, करने वाले का क्या हाल होता है वो अल्लाह जानता है, वो जानता है। जुबानों के ऊपर तो बड़े बड़े अच्छे अच्छे वाकयात हदीसें सब कुछ बयान करते हैं, ये भी कयामत की निशानी है कि बड़े बड़े खतीब यानी बयान करने वाले होंगे लेकिन उनकी बातें उनके गले तक भी नहीं उतरेगी, कुरान पढ़ेंगे लेकिन कुरान उनके हल्का उनकी हलक तक भी नहीं उतरेगा, नगमा सराई होगी यानी कुरान को बड़े बड़े अच्छे लहजे में पढ़ा जाएगा लेकिन उनका कुरान पढ़ा हुआ उनके गले तक भी नहीं उतरेगा, ये आज बात नहीं है। इसलिए दोस्तों हम जो आपके सामने लच्छेदार बातें कर रही काफ़ी नहीं है और आप लच्छेदार बातें सुने वो भी काफ़ी नहीं है। अब वो वक्त आया है कि काम करने का वक्त है, अपने आप को संवारो, अपने आप को संभालो और इसी तरीके से इस्लाम के ऊपर अपने ख्वाहिशात को कुर्बान करने के जज्बात पैदा करो। तो फरमाया कि इस्लाम के कड़ियाँ एक एक करके टूटती जाएगी, एक कड़ी टूटेगी जो दूसरा कड़ी, कड़ी टूटने का मतलब क्या, इस्लामी अहकाम जिंदगी से मिटते चले जाएंगे। और फिर फरमाया अव्वलहुन्ना अल-हुक्म, उसमें सबसे पहला क्या होगा, फैसले, यानी फैसले बिक जाएंगे, सही फैसला कोई आदमी करेगा और अगर सही फैसला देंगे तो दूसरा फरीक नाराज हो जाएगा, आपका मुखालिफ हो जाएगा कि यार मेरे बारे में इंसाफ नहीं, उसके हक में बोलते तो बड़ा इंसाफ वाला, और अगर इंसाफ दूसरे के हक में जाता है तो सामने वाला कहेगा मेरे बारे में इंसाफ नहीं। चाहे मियां बीवी का मामला हो, चाहे बिरादरी का मामला हो, चाहे एक मुल्क का मामला हो, चाहे दो मुल्कों का मामला, हर मौके पर यही बात है, हर एक अपने मनवाने की कोशिश कर रहा है। और फिर फरमाया लायबका मिनल कुरान इल्ला रस्मुहु, कुरान के अल्फाज बाकी रह जाएंगे उसकी हकीकत नहीं होगी।
आज दोस्त तो कुरान हम पढ़ रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ रहे हैं, अल्लाह मज़ीद तौफीक दे रहे, लेकिन आज कुरान को समझने की कोशिशें नहीं हो रही, और कुरान को पढ़कर उसके बारे में दिल के ऊपर ज़रा बराबर तासर नहीं है, असर पैदा नहीं हो रहा है। उसकी वजह भी क्या है कि हमारी ज़ुबानें सिर्फ अल्फाज को तो पढ़ लेती हैं, लेकिन कुरान हमें क्या कह रहा है, कुरान हमसे क्या मुखातब है, इसकी किसी को परवाह नहीं। दोस्त, एक कारोबार के अंदर आदमी को घाटा जाता है तो उस लाइन का जो आदमी तो उससे पूछ रहे, भाई मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ, ये काम कर रहा हूँ, फिर भी ये मेरा मसला क्यों है। बहुत से हमारे पास आते हैं, मतलब मेहनत बहुत करता हूँ, कमाता भी हूँ, लेकिन कमाई दिखती नहीं। इसके बारे में तो सब पूछने के लिए जाते हैं, लेकिन कोई कभी ये नहीं पूछता है कि मैं कुरान पढ़ता हूँ लेकिन मेरे दिल के ऊपर उसका असर नहीं होता है, कभी आंखों से आंसू नहीं बहते हैं, मैं नमाज पढ़ता हूँ लेकिन दिल कहीं होता है कि क्या करूँ, इसके बारे में किसी को कोई परवाह नहीं। इसलिए फरमाया कि उसकी सबसे पहली कड़ी निज़ाम अदालत ख़त्म हो जाएगा, वह आखिर अस्सलाह, और उसकी आखिरी कड़ी जो होगी वो नमाज होगी, कि नमाज ख़त्म हो जाएगी। नमाज ख़त्म होने का मतलब क्या है, आज मस्जिदें भरी पूरी मिलती हैं, अच्छे खासे नमाजी भी हैं, लेकिन जो है अल्लाह हिफाजत करे, शायद ही कोई ऐसा अल्लाह का बंदा होगा कि जिसमें नमाज का ध्यान होगा, वरना जो है हमारे जिस्म मुसल्ले पर खड़े हैं और हमारा जो है दिल और दिमाग कहीं घूमता हो, या तो सिरे से नमाज पढ़ते ही नहीं है, सिरे से नमाज की पाबंदी नहीं, चुनाचे आज जवानों का अक्सर तबका नमाजों से बेखबर है, चाहे लड़कियां हो चाहे लड़के हो, नमाजों से बेखबर है। या तो नमाज को ज़ाय करने का मतलब एक ये है, और दूसरा मतलब ये है कि नमाजें तो पढ़ी जाएगी लेकिन दिल कहीं घूमता होगा, और तीसरी उसकी तवज्जो ये भी है कि नमाजें पढ़ेंगे लेकिन मेरी नमाज सही है या नहीं उसकी कोई परवाह नहीं होगी, बस रूटीन के मुताबिक रकात बांध ली, अलहमदुल्ला और सूरत पढ़ ली, रुकू सीधा कर लिया, सलाम फेर दिया, ख़त्म हो गया। लेकिन आदमी ये नहीं सोचता है कि मेरी तकबीर उस उला से लेकर सलाम फेरने तक मेरी कितनी गलतियां हैं और मुझे इस बारे में कितने अपने नमाज की इसलाह की ज़रूरत है, कोई फिक्र नहीं। हर एक समझता है मेरे जैसे नमाज पढ़ते किसी को नहीं आने, लेकिन जो है आपने फरमाया अबू जर अपने अमल को सही कर लो, इसलिए कि परखने वाला बड़ा बारीक भी है, यानी अल्लाह ताला वो लतीफ़ुल खबीर। तो कहा गया कि नमाजें भी ज़ाय हो जाएगी, कुरान फकत अल्फाज रह जाएंगे, उसकी हकीकत पर कोई गौर करने वाला नहीं होगा। गौर करने की सलाहियत तो हर एक को नहीं है, लेकिन गौर जो है कुरान हमसे क्या कह रहा है इतना जो पूछने की सलाहियत हर एक के अंदर है कि भाई किसी अहले इल्म के पास जाएं, अपने मसाजिद के अंदर कुरान की तफसीर कुरान का तर्जुमा शुरू करें। तफसीर होती है कुरान का तर्जुमा है तो मुश्किल से 10 आदमी बैठे हुए होते हैं, मुश्किल से, और उसमें भी शायद आधे सुनते होंगे और आधे कहाँ बेखबर होंगे, ये भी होता है। तो आपने फरमाया कि इस्लाम की कड़ियाँ एक एक करके टूटती जाएगी, एक कड़ी टूटेगी लोग दूसरी को पकड़ लेंगे, तशब्बुत नास हो लोग दूसरी को पकड़ लेंगे, और उसमें सबसे पहली जो कड़ी टूटेगी वो इंसाफ की कड़ी टूटेगी, इंसाफ नहीं होगा लोगों, मेरी ख्वाहिश के मुताबिक आप कह दो तो आप बहुत अच्छे हैं, और चाहे मैं गलत हूँ लेकिन आप मुझे सही कह दो बड़े वाह बड़े अच्छे, ख्वाहिश के मुताबिक मसला बता दिया तो सामने वालों का बड़ा मुफ्ती है बड़ा अल्लामा है, चाहे वो गलत फतवा दिया, और ये गलत फतवे और गलत मसाइल बताने के बारे में भी आज इसमें पेशेंगोई मौजूद है कि लोग गलत गलत मसाइल बताएंगे, बल्लू व बल्लू, खुद भी गुमराह होंगे दूसरों को भी गुमराह करेंगे। तो ये है कि इस्लाम का फकत नाम बाकी रह जाएगा, इस्लाम की हकीकत निकल जाएगी, कुरान के अल्फाज बाकी होंगे और उसकी हकीकत दिलों में उतरेगी, और इस्लाम की कड़ियाँ टूटती जाएगी। तो कड़ियाँ टूटने से मुलाजे ही इंसाफ गया, फिर उसके बाद और अहकाम ज़ाय हो, आखिर में नमाज ज़ाय हो जाएगी, और नमाज ज़ाय होने का बात ये भी है कि नमाज तो पढ़ रहे हैं लेकिन सही है या नहीं है उसके बारे में कोई फिक्र नहीं।
इसे हज़रत इमाम महदी रज़ी अल्लाह तआला के आने से पहले ये सारे हालात पैदा हो रहे हैं, और हो सकता है कि अब महदी का दौर दूर ना हो, इसे कि उसकी बहुत सी अलामतें ज़ाहिर हो चुकी हैं, जिसको आप इंशाअल्लाह आइंदा जुमा में तफसील से सुनेंगे कि इमाम महदी के आने की अलामतों में कौन सी अलामतें इस वक्त हमारे सामने आ चुकी हैं। लेकिन फिर भी दोस्तों, बेखबरी का आलम यह है कि सुनते तो हैं लेकिन उसके बारे में कोई तैयारी हमारे पास नहीं कि हमें क्या करना चाहिए। इसलिए कि जो है मैं पहले बताया कि इमाम महदी जो है वो जो दुनिया के अंदर जिस लश्कर की रहनुमाई करेंगे वो लश्कर आखिरी रहनुमा, इसके अंदर शामिल होगा वो मोमिन, और जो उसके अंदर शामिल हो गया वो मोमिन नहीं। अब शामिल आदमी कब होगा? जाहिर बात है उसके बारे में हालात भी मालूम होंगे कि महदी क्या चीज़ है, महदी कब आएंगे, महदी को महदी क्यों कहा जाता है, उनके ज़ाहरी हालात क्या होंगे, उनके बातिनी हालात क्या होंगे। इसी के पहचाने बगैर जाने बगैर तो आदमी किसकी इत्तिदा करेगा। आज लोग इसी की वजह से हजारों लोग गुमराह भी हो रहे हैं। ऐसे ही आपने फरमाया कि इसमें से एक अलामत ये भी है कि लोग अपनी मसाजिद को बहुत ही खूबसूरत बनाएंगे और उसके ऊपर फख्र करेंगे कि लोगों हमारी मदद की। आज दोस्तों इस्लामी मुल्कों के अंदर देखिए कि मस्जिदों को ऐसी खूबसूरत और ऐसी आलिशान बनाई जा रही है कि उसके ऊपर अरबों खरबों रुपये खर्च हो रहे हैं। और एक हदीस में आता है कि जब लोगों के अंदर गुनाह बढ़ जाएंगे तो उनकी मस्जिदें खूबसूरत बनेगी, और मस्जिदों का खूबसूरत बनना ये दज्जाल के आने की अलामत है। ये भी हदीस पाक है, ग़ालिबन तफ़सीर क़ुरतुबी के अंदर ये हदीस मौजूद है। और ऐसे ही आपने फरमाया कि लोग मसाजिद को बहुत आलीशान बनाएंगे लेकिन उनके दिल अल्लाह के जिक्र से वीरान होंगे। मस्जिद में आए, वजू करके चले, दो मिनट बाकी है, दो उधर खड़े हो गए, दो उधर खड़े हो गए, दो उधर। दोस्तों मस्जिद में आने के बाद भी दुनिया की बातें, जिस दुनिया से अल्लाह बुग़्ज़ रखते हैं उस दुनिया की बातें होती, ये है मस्जिदों की वीरानी, दिलों की वीरानी इसका नाम। जब मस्जिद में आए, नमाज के लिए आए, तो सफ़ों में बैठ जाए, अल्लाह का जिक्र कीजिए। इसलिए कि नमाज का इंतज़ार, इंतज़ार उस सलात फ़िस्सलाह, नमाज का इंतज़ार करना भी नमाज में शामिल है, और उसमें भी पहली सब में जैसे नमाज पढ़ने की फजीलत है, ऐसे नमाज के इंतज़ार में पहली सब में बैठने की भी फजीलत है। लेकिन आज पहले सब की भी कोई अहमियत नहीं, सब जगह खाली होती फिर भी पीछे खड़े हो जाते और एक दूसरे को धक्का दे, जा तो आगे, जा तो आगे। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि लोगों को पहली सब का सवाब मालूम हो जाए तो तलवारों से लड़कर वो हासिल करें, और यहाँ पर पीछे रहने में चढ़ कर दें कि तू आगे जाए। ये है नमाजों की वीरानी, नमाजों की बर्बादी और मसाजिद की खराबी। एक जमाना था कि मस्जिदें कच्ची थी, नमाजी पक्के थे, आज मस्जिदें पक्की हैं लेकिन नमाजी पक्के नहीं। इसलिए आप सलाम ने फरमाया कि ये नमाजें ज़ाय होगी, और नमाज ज़ाय होना ये जो है दुनिया की तबाही की अलामत है। तो बहरहाल इमाम महदी के आने से पहले पहले बहुत सारे हालात पैदा होने की जो हदीस पाक के अंदर खबर दी गई है, उसमें से बेशतर हालात आज हमारे सामने आ चुके हैं। मैं बहुत ज़्यादा तफसील से सब बातें बयान करना नहीं चाहता, इसलिए अगर इमाम महदी के पहले के हालात अगर बयान करने बैठेंगे तो पूरे साल की जुमाएँ भी ख़त्म हो जाए। इबरत के लिए एक बात भी काफ़ी है, न मानने वालों के लिए जो है इल्म के ढेर के लगा दे तब भी ना काफ़ी। इसलिए दोस्तों ज़रा अपनी जवानी को लगाओ, इस्लाम के खातिर अपने जज्बात को कुर्बान करने की अपने अंदर जो है सलाहियतें पैदा करो, और इमाम महदी रज़ी अल्लाह तआला के लश्कर में शामिल होने की दुआएं अल्लाह ताला से करो, और उसके लिए तैयारी करो। फकत दुआएं नहीं, दुआओं के साथ तैयारी भी करो, अपने आप को अमाल में तैयारी करो, ताकत और कुव्वत के अंदर अपने आप को तैयार करो, ताकि अल्लाह ताला उनके लश्कर में शामिल हो जाए। और वो लश्कर जो है वो मकफूर हैं, मरहूम हैं, उनके अल्लाह ताला ने उनकी मगफरत का वादा किया है, और इसी तरीके से रहम का वादा किया है।
और दोस्तों इस गए गए दौर के अंदर, फितने के दौर में हमारे लिए सबसे बड़ी हिफाजत का जरिया यही है कि हम अपने आप को इस्लाम के लिए तैयार करें और अपने दिलों की वीरानी को ख़त्म करके अल्लाह की मोहब्बत, अल्लाह के नबी की मोहब्बत को दिल में पैदा करें, और अल्लाह की मोहब्बत और अल्लाह के नबी की मोहब्बत को पैदा करने के लिए अल्लाह तबारक व तआला के अहकाम को मजबूती से थामना और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों के ऊपर अमल करना, इसी से मोहब्बतें पैदा होगी। मोहब्बत के दावेदार तो बहुत हैं लेकिन मोहब्बत की हकीकत को लोग समझते नहीं। तो बहरहाल जो है हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बारे में बहुत सारी बातें बताई, कुछ बातें तो आपके सामने आ भी चुकी और इंशाल्लाह एक के बाद आते भी रहेगी। अब जो इसके बाद जो है हज़रत महदी के आने से पहले जो बड़ी बड़ी अलामतें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई उसमें से कुछ बातें इंशाल्लाह मैं आइंदा जुमा में आपके सामने रखूँगा। अल्हम्दुलिल्लाह।